अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मेडिकल इन्फो। इस चैनल पे आपको मिलेगी मेडिकल से रिलेटेड वीडियोस। तो चैनल सब्सक्राइब करें, नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट आने वाली वीडियो आपकी नोटिफिकेशन बार में बवक्त मिल सके। तो दोस्तों, जैसा कि आप सबको दिख रहा है, आज का हमारा टॉपिक है पर्ट्यूसिस। ये पर्ट्यूसिस बेसिकली है क्या? ये पर्ट्यूसिस है वुपिंग कफ, जिसको हम उर्दू में काली खांसी कहते हैं। अगर हम बात करें इसकी डेफिनेशन की, तो लिखा हुआ है पर्ट्यूसिस इज आल्सो नोन एज वुपिंग कफ इज अ हाईली कॉन्टेजियस रेस्पिरेटरी डिजीज। ये हमारे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक की डिजीज है। ये वो डिजीज है जिसको हम बचपन में वैक्सीनेट करवाते हैं। बच्चों को जब वैक्सीनेट करवाते हैं, वैक्सीन जो लगवाते हैं, वैक्सीन जिन डिजीज से बचने के लिए हम लगवाते हैं, उन डिजीज में एक डिजीज हमारे पास पर्ट्यूसिस है। ये हमारे पास हाईली कॉन्टेजियस डिजीज है, मोहल्लिक बीमारी है, वुपिंग कफ है, मतलब कि इसके अंदर आपको कंटिन्यूअसली खांसी होती रहेगी। आगे लिखा है पर्ट्यूसिस आल्सो नोन एज अनकंट्रोलेबल एंड वायलेंट वुपिंग व्हिच ऑफर मेक इट हार्ड टू ब्रीथ। जैसे कि आप सबको दिख ही रहा है, पर्ट्यूसिस जो है वो अनकंट्रोलेबल और वायलेंट वुपिंग है। कि आप जिस भी पेशेंट को या जिस भी बच्चे को ये बीमारी होगी पर्ट्यूसिस की, तो वो कंटिन्यूअसली जो है वो खांसता ही रहेगा। खांसने की वजह से होगा क्या? हार्ड टू डू ब्रीथ, उसको सांस लेने में दुश्वारी हो सकती है, वो तरीके से सांस नहीं ले पाएगा। आगे हम बात करें कि ये जो पर्ट्यूसिस है ये किस वजूहात की वजह से होता है, ये किस बैक्टीरिया की वजह से होता है। तो लिखा हुआ है इट इज कॉज्ड बाय बैक्टीरियम बॉर्डीटेला पर्ट्यूसिस। ये नाम अक्सर एग्जाम के अंदर भी आता है कि बताइए पर्ट्यूसिस जो है वो कौन सा बैक्टीरिया जो है वो पर्ट्यूसिस को कॉज करता है। तो आप सबको नाम याद रहना चाहिए, बॉर्डीटेला पर्ट्यूसिस जो है वो पर्ट्यूसिस कॉज करता है। अब ये जो पर्ट्यूसिस जो बैक्टीरिया का मैंने नाम लिखा हुआ है, ये बैक्टीरिया किस कैटेगरी के अंदर आता है? ये आता है ग्राम नेगेटिव के अंदर, ग्राम नेगेटिव कोकोबैसिलाई। एक होते हैं दोस्तों ग्राम पॉजिटिव और एक होते हैं ग्राम नेगेटिव। ये हम बैक्टीरिया की बात करते हैं दोस्तों। इन दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है? ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव के अंदर डिफरेंस क्या है? जब भी किसी पेशेंट को जो उसका जब हम डायग्नोस करने के लिए टेस्ट करवाए जाते हैं, तो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव का हमें पता चलता है। ये कैसे पता चलेगा? जब हम डायग्नोस करवाएंगे, तो अगर जो भी बैक्टीरिया बॉडी के अंदर पाया जा रहा है, जब वो उसका टेस्ट करवाया जाएगा, अगर वो अपना कलर वॉयलेट शो करेगा, दोबारा समझ लें, जब भी डायग्नोस करने के लिए टेस्ट करवाए जाएंगे किसी भी बैक्टीरिया का पता करने के लिए कि इसमें कौन सा बैक्टीरिया पाया जा रहा है, तो उस बैक्टीरिया के दौरान, उस टेस्ट के दौरान जब भी बैक्टीरिया अपना कलरेशन चेंज करेगा, तो वो वॉयलेट कलर में चेंज हो जाएगा। अगर वॉयलेट कलर में चेंज होता है, तो हम उस बैक्टीरिया को कैटेगरी में डाल देते हैं ग्राम पॉजिटिव की। अगर वो रेड कलर में चेंज हो जाता है, तो हम उसको डाल देते हैं ग्राम नेगेटिव की कैटेगरी में। आई होप ये समझ में आया होगा। अब आगे हम बात करते हैं इसके ट्रांसमिशन। अगर मैं बात करूं इसके ट्रांसमिशन मोड की, इसका ट्रांसमिशन मोड क्या होगा? इसका ट्रांसमिशन मोड होगा ड्रॉपलेट इन्फेक्शन। कौन सा इन्फेक्शन है?
ड्रॉपलेट इन्फेक्शन। मतलब ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन इस वजह से है कि अगर कोई पेशेंट हमारे पास वुपिंग कफ का मौजूद है, अगर वो खांसता है और हम उसके ज़्यादा क्लोजली बैठे हुए हैं, तो हमें वो चांसेस हैं कि ये पर्ट्यूसिस हमें भी लग सकता है, हमें भी उसी तरीके से खांसी स्टार्ट हो सकती है। इसलिए इस इन्फेक्शन को हम ड्रॉपलेट इन्फेक्शन की कैटेगरी में डालते हैं कि हम इन्वायरमेंट से उस बैक्टीरिया को इनहेल कर सकते हैं इजीली, अगर वो बैक्टीरिया इन्वायरमेंट में मौजूद हो। अगर हम बात करें कि ये किन पेशेंट के अंदर, किस एज के अंदर ये ज्यादा जो है वो पाया जाता है, बच्चों के अंदर 1 से 2 साल के बच्चे पर्ट्यूसिस का शिकार हो सकते हैं। अगर हम बात करें इसके इंक्यूबेशन पीरियड की, अगर हम बात करें इसके इंक्यूबेशन पीरियड की, इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है तकरीबन 3 से 12 दिन। ये तीनों चीजें आई होप समझ में आ गई होंगी। ट्रांसमिशन मोड जो है वो इसका ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है, तकरीबन 1 से 2 साल के बच्चों के अंदर ये हो सकता है। इंक्यूबेशन पीरियड इसका 3 to 12 डेज है। अगर हम बात करें दोस्तों, अगर हम बात करें इसकी पैथोफिजियोलॉजी की, तो ये किस तरीके से हमारी बॉडी के अंदर इंटर होगा और बाकी के कारनामे हमारी बॉडी के अंदर अंजाम देगा। तो जो बॉर्डिटेलिया पर्ट्यूसिस है, ये जो बैक्टीरिया है, ये इंटर हो जाएगा हमारी बॉडी के अंदर, किसके थ्रू? हमारे नेजल के थ्रू। ये हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर पहुंच जाएगा और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में पहुंचने के बाद ये करेगा क्या? एडहियर हो जाएगा हमारे एपिथेलियल सेल्स के साथ। एपिथेलियल जो हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के एपिथेलियल सेल्स हैं, उनके साथ ये अटैच हो जाएगा। अटैच होने के बाद ये क्या करेगा? इसकी रिप्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगी, ये मल्टीप्लाइज होना शुरू हो जाएंगे। मल्टीप्लाइज होने के बाद ये बैक्टीरिया कॉज करेगा, रिप्रोडक्शन होने के बाद ये बैक्टीरिया कॉज करेगा एक्सटोसिन। एक्सटोसिन हमारी बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन कर देगा हमारे रेस्पिरेटरी म्यूकस की। अगर हमारी रेस्पिरेटरी म्यूकस की इन्फ्लेमेशन हो जाए, अगर हमारा जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है उसके अंदर कोई इन्फ्लेमेशन कॉज हो जाए, तो वो क्या करेगा? ब्रोंक्यूल्स ब्रोंक्यूलाइस ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगी। हमारे जो ब्रोंक्यूल्स हैं उसके अंदर ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट हो जाएगी, जिसकी वजह से हमें खांसी बार बार आएगी। इसी को हम पर्ट्यूसिस बोलेंगे। अगर हम बात करें इसकी स्टार्टिंग पॉइंट की, तो इसका स्टार्टिंग पॉइंट है नेजोफेरिंक्स। और अगर हम इसकी बात करें कि ये एंड कहां पर हो जाएगा, ये एंड हो जाएगा हमारे ब्रोंक्यूल्स के अंदर। ब्रोंक्यूल्स की जो है ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगी, तो जो हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक है वहां पर प्रॉपर तरीके से हमारे पास एयर नहीं आ पाएगी, जिसकी वजह से हमें बार बार खांसी का सामना करना पड़ेगा। आई होप ये समझ में आया होगा। अब इसके बाद करते हैं पर्ट्यूसिस की स्टेजेस। दोस्तों, अगर हम बात करें इसके स्टेजेस की, तो स्टेजेस ऑफ पर्ट्यूसिस के अंदर लिखा हुआ है द क्लिनिकली मैनिफेस्टेशन डिपेंड ऑन 3 स्टेज। एज अ नर्स हम क्लिनिकली किस तरीके से इस केस को फाइंड आउट करेंगे, क्या क्या हमारे पास साइन और सिम्टम्स देखने को मिलेंगे, वो हमने उन साइन सिम्टम्स को, उस पर्ट्यूसिस की स्टेजेस को हमने 3 कैटेगरी के अंदर डिवाइड कर दिया। फर्स्ट कैटेगरी का नाम है कैटरल स्टेज। इसके अंदर क्या होगा? बॉडी जो है वो स्नीजिंग करेगी, पेशेंट जो है वो स्नीजिंग करेगा। इसके अलावा लो ग्रेड फीवर हमें मिलेगा, या फिर नॉर्मल फीवर हो सकता है। या तो लो ग्रेड फीवर होगा या फिर मॉडरेट या नॉर्मल कंडीशन होगी फीवर की। इसके अलावा कॉरिजा होगा, यानी जो पेशेंट पर्ट्यूसिस का होगा उसकी रनिंग नोज होगी। इसके अलावा रिनाइटिस हो सकता है उसे। रिनाइटिस क्या चीज है? इन्फ्लेमेशन ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन ऑफ नोज। जो उसकी नोज होगी, उसकी जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उसके अंदर इन्फ्लेमेशन कॉज हो सकती है। ये स्टेजेस हमारे पास चलती हैं 1 से 2 हफ्ते तक। अगर हम बात करें प्रॉक्सिमल स्टेज की, तो प्रॉक्सिमल स्टेज हमारे पास नॉर्मली होती है 2 to 6 वीक्स की। इस प्रॉक्सिमल स्टेज के अंदर होता क्या है? इस प्रॉक्सिमल स्टेज के अंदर रैपिडली कफिंग होगी। जो पेशेंट होगा वो रैपिडली कफिंग कर रहा होगा, जो फ्रिक्वेंटली वो जो उसे खांसी हो रही होगी। इसके अलावा वॉमिटिंग उसे हो जाएगी, स्वेटिंग, उसे पसीना ज्यादा आएगा और बॉडी साइनोज होना स्टार्ट हो जाएगी। बॉडी साइनोज होना क्यों स्टार्ट हो जाएगी? बॉडी स्टार्ट क्यों साइनोज होगी?
जाहिर सी बात है जब हमारे म्यूकस मेम्ब्रेन ऑफ नोज जो हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक है जहाँ से हम जो है वो एनवायरनमेंट से ऑक्सीजन ले रहे हैं, एनवायरनमेंट से ऑक्सीजन लेकर बॉडी को दे रहे हैं, जाहिर सी बात है अगर उसी के अंदर इन्फ्लेमेशन कॉज हो जाएगी, अगर उसी के अंदर रुकावट पैदा हो जाएगी तो प्रॉपर तरीके से हमें ऑक्सीजन नहीं प्रोवाइड होगी। अगर प्रॉपर तरीके से बॉडी को ऑक्सीजन नहीं प्रोवाइड होगी, ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी हमारी बॉडी के अंदर, जिसकी वजह से बॉडी हमारी सैनोस होने स्टार्ट हो जाएगी, यानी नींद पड़ना स्टार्ट हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, लिखा हुआ है पुअर एपिटाइट। पुअर एपिटाइट का मतलब क्या है? उसे भूख कम लगेगी, जो पेल्टियोसिस के पेशेंट होंगे उनका खाने पीने का ज्यादा दिल नहीं लगेगा, जिसकी वजह से वो डिहाइड्रेशन का शिकार हो सकते हैं, डिहाइड्रेशन उन्हें हो सकता है। अगर हम बात करें थर्ड और लास्ट स्टेज की, इसका जो पीरियड होता है 1 to 2 वीक्स होता है। थर्ड स्टेज की अगर हम बात करें, थर्ड स्टेज का नाम है कॉन्वेलेसेंट स्टेज। इसके अंदर जो है वो अब पेशेंट थोड़ा रिकवर होना स्टार्ट हो जाएगा। रिकवर होना क्यों स्टार्ट हो जाएगा? जाहिर सी बात है जब हमें ये सारी कंडीशन देखने को मिलेंगी तो हम उसकी ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे। ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे, जब उसका ट्रीटमेंट का असर होना स्टार्ट हो जाएगा तो वो जो बैक्टीरिया है वो बॉडी से रिमूव होना स्टार्ट हो जाएगा। जो हमारे जो बॉडी के अंदर हमारे फाइटर बैठे हुए वो उस बैक्टीरिया को किल करने स्टार्ट कर देंगे, तो हमारी बॉडी रिकवरी की तरफ आने स्टार्ट हो जाएगी। वो रिकवरी का स्टेज जो है वो कन्वल्सेंट स्टेज कहलाता है। इसके अंदर क्या होगा? एपिटाइट जो है वो इम्प्रूव होने स्टार्ट हो जाएगी, बॉडी जो है वो साइनोज की बॉडी जो साइनोज हो रही थी वो मिनिमाइज हो जाएगी। जाहिर सी बात है जब म्यूकस मेम्ब्रेन की इन्फ्लेमेशन कम हो जाए, हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की इन्फ्लेमेशन कम हो जाएगी, इसके अंदर रुकावट जो है उसका जो पाथवे है हमारे एयरवे का वो जो है वो क्लियर हो जाएगा, तो साइनोज ऑटोमेटिकली मिनिमाइज होना स्टार्ट हो जाएगा। लास्ट के अंदर है कफिंग बिकम लेस फ्रीक्वेंट। जो खांसी की मिकदार थी, जो फ्रीक्वेंसी थी खांसी की, रैपिडली खांसी एक के बाद एक खांसी करते ही जाना, तो उसके अंदर कमी आना स्टार्ट हो जाएगी। आई होप ये सारे स्टेजेस आपको समझ में आ गए होंगे। अगर हम बात करें कि पर्ट्यूसिस से किस तरीके से बचा जा सकता है, तो जो वैक्सीनेट किया जाता है बच्चों को, हमें वो वैक्सीन लाजमी लगवानी चाहिए। सो दोस्तों अगर हम बात करें इम्यूनाइजेशन अगेंस्ट पर्ट्यूसिस की, कि वो कौन कौन सी वैक्सीन है जो कि हम पर्ट्यूसिस के लिए इस्तेमाल करते हैं। वैक्सीन का नाम है डीपीटी। डीपीटी स्टैंड फॉर डिप्थेरिया, pertussis एंड टेटनस। ये हमारे पास तीन डिजीज हैं। सबसे फर्स्ट पर हमारे पास डिप्थेरिया, पर्ट्यूसिस एंड टेटनस। ये तीनों डिजीज को ये तीनों डिजीज से बचने के लिए, इन तीनों बीमारियों से बचने के लिए हम एक वैक्सीन बच्चों को लगाते हैं जिसका नाम है डीपीटी। डीपीटी स्टैंड फॉर डिप्थेरिया, पर्ट्यूसिस, टेटनस। ये एक कंबाइंड वैक्सीन है जो कि हमें तीन बीमारियों से बचा सकती है, और ये जो वैक्सीन है ये बीमारी लगने से पहले लगाई जाती है बच्चों को। अगर हम बात करें इसकी लोकेशन की, कि वो कौन सा बॉडी का पार्ट है जिस पर ये वैक्सीन जो है वो लगाई जाएगी, तो डिप्थेरिया इज गिवन इंट्रामस्कुलरी इन लेटरल साइड ऑफ राइट थाई। हमारी सीधी रान पर, मतलब कि बच्चों की सीधी रान पर जो है वो ये डीपीटी वैक्सीन लगाई जाती है। एट कंजक्शन ऑफ अपर 1/3 एंड लोअर 2/3। ये राइट थाई पर ही क्यों लगाई जाती है? कुछ वैक्सीन हमारे पास ऐसी हैं जो कि लेफ्ट थाई पर लगाई जाती हैं, कुछ ऐसी हैं जो हमारे पास राइट आर्म पर, कुछ ऐसी हैं जो हमारे पास लेफ्ट आर्म पर लगाई जाती हैं। ये इसलिए लगाई जाती हैं कि जो अटेंडेंट हैं, जो पेरेंट्स हैं, उनको भी इस चीज की नॉलेज हो कि ये इस चीज के लिए, इस बीमारी के लिए इस जगह पर हमारे बच्चे को वैक्सीन लग चुकी है, तो अगर उसको दूसरी दोबारा वो वैक्सीन कोई लगाता है या कोई पूछता है तो हम वो इजिली बता सकते हैं। ये एक तरीके से कोड वर्ड है मेडिकल के अंदर कि हमारे पास, देखें वैक्सीन जो है वो हमारी बॉडी के अंदर ही जानी है, हम वो अपनी बॉडी के कोई से भी पार्ट से इंजेक्ट करें, लेकिन वैक्सीन के लिए अलग अलग बॉडी के पार्ट को इसलिए मुंतखब किया गया है ताकि
जो पेरेंट्स हैं उनको भी इस चीज़ की नॉलेज हो कि हमारे बच्चे को जो है वो इस पार्टिकुलर डिजीज़ की जो है वो वैक्सीन लग चुकी है, इस पार्टिकुलर डिजीज़ की वैक्सीन नहीं लगी। तो इसलिए आप सबको पता होना चाहिए कि कौन सी वैक्सीन की लोकेशन क्या है। याद रखिएगा डीपीटी की लोकेशन क्या है, राइट थाई। इसके बाद अगर हम बात करें ये जो वैक्सीन लगाने के बाद हमें क्या रद्द अमल इसका मिल सकता है, तो मे बी कॉज, ये क्या कॉज कर सकता है, फीवर कॉज कर सकता है हमें 12 से 24 घंटे के अंदर। जाहिर सी बात है, हम कोई चीज मेडिसिन जो है वो वैक्सीन जो है वो हमारी बॉडी के अंदर इंटर हो रही है, बच्चों की बॉडी के अंदर, हमारे से मुराद बच्चों की बॉडी के अंदर ये जब इंटर होगी तो जाहिर सी बात है कोई ना कोई साइन और सिम्टम्स तो हमें देखने को मिलेंगे। तो ज्यादातर वैक्सीन जो है वो फीवर कॉज करती हैं, तो हमें घबराना नहीं है। हमें अपने बच्चे को फीवर से बचने के लिए ये नहीं कि आप जो है वो वैक्सीन ही मना कर दें, वैक्सीन हमें लाजमी लगवानी चाहिए बच्चों को। फीवर से बचने के लिए हम सिंपली जो है वो बेबी को पैरासीटामोल देंगे। आई होप ये समझ में आ गया होगा आप सबको। अगर इससे रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन हो तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अब हम बात करते हैं कॉम्प्लिकेशन की। एक कॉम्प्लिकेशन तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं। ये कॉम्प्लिकेशन वो है कि जब आप अपने बच्चों को डीपीटी वैक्सीन लगवा देंगे। अब जो हम कॉम्प्लिकेशन पढ़ने जा रहे हैं वो कॉम्प्लिकेशन है जिन बच्चों को डीपीटी वैक्सीन नहीं लगी, उनका इम्यून सिस्टम जो है वो स्ट्रांग नहीं है पर्ट्यूसिस से, डिप्टेरिया से और टेटनस से लड़ने के लिए। तो जाहिर सी बात है वो जो बैक्टीरिया है जिसका हमने अभी नाम पढ़ा है बॉर्डिटेला पर्ट्यूसिस, वो हमारी बॉडी के अंदर, बच्चों की बॉडी के अंदर जो है वो इन्फेक्ट कर जाएगा, जिसके नतीजे में हमें कुछ कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं, अब हम बात करें अगर कॉम्प्लिकेशन की, कि अगर कोई बच्चा हमारे पास पर्ट्यूसिस का पेशेंट है तो उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हमें दिखने को मिल सकती हैं, ये पर्ट्यूसिस की वजह से उस पेशेंट के अंदर क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। उसको ब्रोंकियोनिमोनिया हो सकता है, ब्रोंकियोटाइटिस, कलेक्शन ऑफ म्यूकस इन ब्रोंक्यूल्स। इसकी कॉम्प्लिकेशन के अंदर हमारे पास सबसे फर्स्ट है ब्रोंकोनिमोनिया हो सकता है उस पेशेंट को। उसके अलावा ब्रोंकियोटाइटिस हो सकता है। इसका मतलब क्या है, कलेक्शन ऑफ म्यूकस इन ब्रोंक्यूल्स, उसके ब्रोंक्यूल्स जो है वो इतने ब्लॉक हो जाएंगे कि उसके अंदर म्यूकस जो म्यूकस की वजह से उसके जो ब्रोंक्यूल्स हैं वो ब्लॉक हो जाएंगे। इसके अलावा अम्बिलिकल हर्निया हो सकता है। इसके अलावा रेक्टल प्रोलैप्स हो सकता है। माल न्यूट्रिशन अकर हो सकता है। माल न्यूट्रिशन क्यों होगा, क्योंकि हमने प्रॉक्सिमल स्टेज के अंदर पढ़ा है कि वो पुअर एपिटाइट हो जाएगा, उसको भूख प्याज ये सारी उसकी खत्म हो जाएंगी, वो डिहाइड्रेशन की तरफ भी जा सकता है। तो जाहिर सी बात है जब वो कुछ खाना पीना नहीं खाएगा, 2 साल के बच्चों का हमने पढ़ा है कि ये 1 से 2 साल के बच्चों पर ज्यादा अटैक करता है। तो जब 2 साल का बच्चा टोटली डिपेंड करता है जो है वो विनिंग डाइट पर और फीड पर, तो जब वो उसको प्रॉपर डाइट वगैरह नहीं मिलेगी तो वो माल न्यूट्रिशन का शिकार हो सकता है। इसके अलावा वो बच्चा एपनिया के अंदर जा सकता है, अपनी ब्रीथ को होल्ड कर सकता है, सांस को रोक सकता है, क्योंकि उसको सांस लेने में जो है वो डिफिकल्टी हो रही है, इसकी वजह से वो एपनिया में जा सकता है और यही कॉज कर देगी सडन डेथ। सडन डेथ इसलिए हो जाएगी कि मैं अगर ड्यूरिंग सीवियर प्रॉक्सिमल स्टेज, जो प्रॉक्सिमल स्टेज की जो कैटेगरीज हमने पढ़ी है, अगर नहीं पढ़ी तो बैक पे जाके आप लोग दोबारा पढ़ सकते हो। प्रॉक्सिमल स्टेज के अंदर जो है वो जितनी भी कंडीशन थी, अगर वो कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाए, उसको हम ट्रीटेबल ना करें, उसको हम मेडिकेशन के थ्रू या केयर के थ्रू ट्रीट ना करें, तो वो जो हमारा पेशेंट है वो डेथ की तरफ भी जा सकता है। रही बात माल न्यूट्रिशन की, तो माल न्यूट्रिशन पे अगर आपने मेरा लेक्चर नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका लिंक मौजूद है, आप वहां पर जाके माल न्यूट्रिशन का लेक्चर देख सकते हो। कॉम्प्लिकेशन इसकी ऑलमोस्ट यही है। अब आगे हम बात करते हैं इसकी नर्सिंग केयर, कि एज ए नर्स हमने इन पेशेंट को, इन बच्चों को किस तरीके से ट्रीट करना होगा। तो फर्स्ट है हमारे पास इनकरेज पेशेंट टू इम्यूनाइज देयर चिल्ड्रन। सेकंड है हमारे पास आइसोलेट द पेशेंट। आइसोलेट हम पेशेंट को क्यों करेंगे, अब अगर हमारे पास कोई बच्चा जो है वो पर्ट्यूसिस का शिकार हो चुका है, पर्ट्यूसिस का जो बैक्टीरिया उसको लग चुका है,
तो हम उस पेशेंट को, उस बच्चे को आइसोलेट कर देंगे। आइसोलेट क्यों करेंगे? ताकि वो, क्योंकि ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है, अगर वो कफ करता है, कफिंग करता है, तो उसकी वजह से बाकी लोग जो है वो मुतासर हो सकते हैं, इसीलिए उस पेशेंट को हम आइसोलेट कर देते हैं। आइसोलेट करने के बाद हम क्या करेंगे? उसको प्रोवाइड ऑक्सीजन, उसको ऑक्सीजन प्रोवाइड करेंगे। क्यों? अगर उसकी बॉडी साइनोस हो रही होगी। ये बात हम पहले भी कर चुके हैं। साइनोस क्यों होगा, इसकी बात हम पहले कर चुके हैं कि हमारा जब रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर कोई डिफिकल्टी आ जाएगी, उसके अंदर इन्फ्लेमेशन हो जाएगी, तो जाहिर सी बात है जो हम ऑक्सीजन इनहेल करेंगे वो प्रॉपर तरीके से हमारे लंग्स के अंदर नहीं पहुंच पाएगी। जब हमारे लंग्स में नहीं पहुंच पाएगी तो हमारी पूरी बॉडी उसको यूज नहीं कर पाएगी, जिसकी वजह से हमारी बॉडी साइनोस होगी। इसी वजह से ऑक्सीजन प्रोवाइड करेंगे। उसके बाद हमने उसको वाइटल साइन शुड बी ऑब्जर्व, उसके वाइटल साइन को हमने लाजमी मॉनिटर करना है कि उसका रेस्पिरेटरी रेट, हार्ट रेट, ये तमाम की तमाम चीजें जो है वो इंक्रीज तो नहीं हो रही, उसका बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज तो नहीं हो रहा। इसके अलावा हम हाई कैलोरी डाइट उसको देंगे। हाई कैलोरी डाइट हम इसलिए देंगे कि अगर वो माल न्यूट्रिशन, अगर वो बाय माउथ कोई भी चीज इनटेक कर सकता है तो हम उसको बाय माउथ देंगे। अगर वो बाय माउथ नहीं कर सकता तो हम उसको, उसकी नोज से एक ट्यूब पास की जाती है जिसको एनजी ट्यूब कहा जाता है, वो पास करके हम उसको ग़िज़ा प्रोवाइड करेंगे। अगर ये दोनों चीज़ें ही अवेलेबल हमारे पास नहीं है, या पेशेंट जो है वो हमारा इरिटेट हो रहा है, तो हम उसको एज आईवी फ्लूइड के जरिए उसकी डाइट को मेंटेन रखेंगे। उसके बाद हमारे पास मेंटेन एडुकेट हाइड्रेशन। मेंटेन एडुकेट हाइड्रेशन एंड न्यूट्रिशन। उसकी जैसे ये पॉइंट जो ऊपर से रिलेट करता है कि हमने उसके हाइड्रेशन को, उसकी बॉडी के अंदर पानी की मिकदार को, न्यूट्रिशन की मिकदार को हमने मेंटेन रखना है। अगर ये तीन चीजें हमारे पास, या तो बाय ओरल दें उसको, या तो एनजी ट्यूब के जरिए दें, या फिर आईवी फ्लूइड के जरिए दें। उसके बाद हमने क्या करना है? मेक सक्शन इफ रिक्वायर्ड। अगर उस पेशेंट को जरूरत है सक्शन की, क्यों? क्योंकि हमारे पास जो नेजल एरिया है उसके अंदर हमारे पास जो ब्रोंक्यूल्स हैं उसके अंदर इन्फ्लेमेशन हो जाएगी। इन्फ्लेमेशन क्यों होगी? क्योंकि उसके अंदर म्यूकस हमारे पास जमा होना स्टार्ट हो जाएगा। तो उस म्यूकस को रिमूव करने के लिए, एयरवे ट्रैक को क्लियर करने के लिए हमें सक्शन इस्तेमाल करनी पड़ेगी अगर जरूरत है तो। इसके अलावा हम क्या करेंगे? उसको पेशेंट को हम प्रोवाइड करेंगे एंटी कन्वल्जेंट मेडिकेशन। एंटी कन्वल्जेंट मेडिकेशन उसको क्या करेंगे? उसके ब्रेन को, उसकी बॉडी को रिलैक्स करेगी ताकि वो इरिटेट ना हो। अगर वो इरिटेट होगा तो जाहिर सी बात है उसको कफिंग ज्यादा होगी। जब उसको कफिंग ज्यादा होगी तो बॉडी को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी, वो प्रॉपर तरीके से अपनी डाइट को मेंटेन नहीं रख पाएगा, वाइटल उसके डिस्टर्ब हो जाएंगे। इसी वजह से अगर उस पेशेंट को हम जितना रिलैक्स करने की कोशिश करेंगे उसी उतना ही हम उसको जल्दी रिकवर कर पाएंगे। तो ये नाम लिखे हुए कुछ एंटी कन्वल्जेंट मेडिकेशन के, फिनोबार्बिटोन हम पेशेंट को देते हैं, या डाइजीपाम, या डॉर्मी वगैरह, एपिग्रान, ये तमाम की तमाम मेडिकेशन जो है वो एज पर वेट, एज पर जो है पेशेंट की एज के हिसाब से ये तमाम की तमाम मेडिकेशन बच्चे को दी जाती है। आई होप आज का लेक्चर आप सबको समझ में आया होगा। आज के लेक्चर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर आपके जहन में आ रहा हो तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।